इस बदलते हुए मौसम में मैं एक बात आपसे शेयर करना चाहती हूँ। जब भी मौसम बदले तो अपने चेहरे को ढक लिया करें। अगर आप चेहरे को नहीं ढकेंगे तो आपके बॉडी में सरसराहट होगी और आप बीमार पड़ जाएंगे। और जब आप बीमार पड़ेंगे तो फिर ज़िंदगी झंड है। और ये सिर्फ आप खुद के साथ ही ऐसा मत करें, अपने बच्चों का भी ख्याल रखें। यार मौसम है यार, मौसम और बदलते हुए लोग एक ही जैसे हैं। बदलता हुआ मौसम और बदलते हुए लोग एक ही जैसे होते हैं। दोनों ही धोखा देते हैं और जब धोखा देते हैं तो एक दिल पे असर करता है और दूसरा पूरे बॉडी पे। ओके, आज के लिए हेलो गाइस।